अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आपको ये एक्सप्लेन कर लूँ कि ये जो सामने साइट है ये हमारी कंस्ट्रक्शन की साइट है। यहाँ पे हम 10 मरले का प्रोजेक्ट बना रहे हैं, 10 मरले का हाउस बना रहे हैं, जिसकी मेजरमेंट है, फ्रंट इसका 38 है और लेंथ इसकी 60 है। 38 बाई 60 का प्रोजेक्ट है ये। तो ये वाहिद पहला चैनल है जिसमें मैं आपको सब प्रैक्टिकल बताऊँगा। इसमें सब कुछ प्रैक्टिकल होगा कि कितना इसमें स्टील यूज़ हो रहा है, कितना इसमें सैंड एग्रीगेट सब कुछ मैं इसको A to Z अब बताऊँगा। ये आप चेक करें, यहाँ पे सब सरिया है पड़े है। ये आपको मैं यहाँ विजिट करता हूँ, सैंड है, ये सैंड पड़ी है और ये हमारे एग्रीगेट पड़ी है। ठीक है, ये हमारा सामने स्टोर ठहरा है जिसमें हमारा मटेरियल है और वो हमारे फ्रंट पे हमारी साइट है। तो इसमें हमने सब अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले वीडियो मेरा ये डे 1 की वीडियो है। तो इंशाल्लाह हर डे की मैं वीडियो अपलोड करूँगा। बस आपने सिर्फ एक चीज़ करनी है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब मस्ट करना है, क्योंकि आपको डेली की वीडियो आपके पास पहुंच सके। उसमें मैं आपको हर चीज़ डिटेल बताऊंगा। वाहिद पहला चैनल होगा जिसमें मैं आपको प्रैक्टिकल एक A से Z तक हर चीज़ एक्सप्लेन करूँगा, पूरा प्रोजेक्ट आपको मैं शो करूँगा। तो होपफुल आपको काफ़ी इस पे हेल्प हो जाएगी। तो सबसे लास्ट में यही बात रहेगी कि हमें सब्सक्राइब मस्ट करना है। तो इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके बाद जो वीडियो में हम इस जो हमारी साइट पड़ी है, इस साइट की हम खुदाई करेंगे, उसके बाद फिर आपको मैं उसकी वीडियो भी करूँगा। स्टेप बाय स्टेप आपको मैं सारी वीडियो आपको मैं इंशाल्लाह सेंड करूँगा। तो थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।